सेंटर लॉकिंग इंस्टॉल कर ली, एंटी थेफ्ट अलार्म इंस्टॉल कर ली खुद घर पे, जिसका बाहर नॉर्मल 250 से 300 रुपये चार्ज किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, सोशल शोर में आप सभी का स्वागत है। आज हम यहाँ पर सीखेंगे अपने घर पर किसी भी बाइक में एंटी थेफ्ट अलार्म का इंस्टॉलेशन कैसे करें। डेमो देने के लिए मेरे पास है अपाचे RTR 4V सीरीज़ का बाइक। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसका अपीयरेंस कैसा है, जो कि हाल ही में TVS ने लॉन्च की है। बहुत ही अच्छी बाइक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से आपका एंटी थेफ्ट डिवाइस दिखता है। एक रेड कलर का जो बजर है वो अलार्म है, और ब्लैक कलर की आपकी वो डिवाइस है जिसमें आपकी सारी वायरिंग सप्लाईज वगैरह अवेलेबल हैं। तो अब बात करते हैं मेन यूनिट की वायरिंग सप्लाई की, जिसको बहुत ही ध्यान से इस डायग्राम को आपको वीडियो को पॉज करके देख लेना है कि कौन सी वायर का कलर का कौन सा कनेक्शन है। प्लीज़ इसे ध्यान से देखें। तो ये है एंटी थेफ्ट अलार्म किट, जिसको मैंने यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं पीछे मैंने प्लेस कर दिया है ऑलरेडी। एक्चुअली यहाँ प्लेस करने का एक रीज़न है, क्योंकि यहाँ पे मुझे सबसे ज़्यादा सेफ़ और सिक्योर लगा। एक तो रेन से भी प्रूफ मिल जाएगा, रेन से भी प्रोटेक्ट होगा, और नॉर्मल वॉशिंग वगैरह है, वाटर डैमेज नहीं होगा, ऐसा मेरा मानना है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग अक्सर यहाँ पे सेंटर पे इसे प्लेस करते हैं। मैंने इसे यहाँ पे इस वजह से प्लेस नहीं किया क्योंकि ये आपका जो फ़िल्टर का किट इंस्टॉल है यहाँ पे, ये फ़िल्टर का जब ढक्कन ओपन होता है तो इसके ओपन होने में वो उसे हटाना पड़ता है बार बार, और ऐसा होने से क्या होता है कि आपकी वायर डैमेज हो सकता है या फिर किट पे भी कोई माइनर सा इशू आ सकता है। ये एरिया मुझे सबसे ज़्यादा सेफ़ और सिक्योर लगा। बिल्कुल आप देख सकते हैं टेल पे एकदम पीछे। और अब बात करते हैं यहाँ पे इसकी वायरिंग की, जैसे कि आपको ऑलरेडी मैंने डायग्राम में पहले दिखाया हुआ है कि इसमें जो भी वायर्स हैं उसमें से 2 इंडिकेटर्स के हैं। 2 इंडिकेटर येलो वायर्स हैं, इनको मैंने अपने टेल इंडिकेटर से कनेक्ट कर दिया है। कनेक्शन बहुत ईजी है, आप कहें तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ऑलरेडी मैंने किया हुआ है। देखिए, एक लेफ़्ट इंडिकेटर का है, एक राइट इंडिकेटर का, ग्रीन एंड रेड। लेफ़्ट इंडिकेटर पे कोई सा भी येलो डाल दीजिए, राइट इंडिकेटर पे कोई सा भी येलो डाल दीजिए। और मैंने क्या किया है, इसको ग्राउंडिंग जो अर्थिंग देते हैं, यानी कि जो ब्लैक वायर है माइनस का, उसको भी मैंने टेल जो हेड लैम्प है उसके माइनस से कनेक्ट कर दिया है। थोड़ा सा चूँकि मेरा एक हैंड फ्री है, दूसरा हैंड एंगेज्ड है, इस वजह से मैं दिखा पाने में थोड़ा सा टाइम ले पा रहा हूँ। ये देखिए, ये ब्लैक वायर है आपकी, ये यहाँ पे टेल लैम्प के ब्लैक कनेक्शन से इंस्टॉल्ड है। जस्ट एक मिनट। देखिए, यहाँ पे मैंने प्लग को रिमूव किया है। ये टेल लैम्प का है, और टेल लैम्प का ये आपका जो ब्लैक वायर है ये नेगेटिव का है। इसमें ये आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये सॉकेट सिंपल जैक्स हैं। सारे जैक आपको ऐसे ही मिलेंगे जिनमें सब में आपको पिनअप करना है, और बहुत ही ईजीएस्ट वे है। ये देखिए, यहाँ पे ब्लैक लगा हुआ है यानी कि न्यूट्रल। चाहे तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे भी कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे कर सकते हैं। आप पूरी बॉडी में कहीं पे भी अर्थिंग दे सकते हैं। इसको माइनस कनेक्शन ब्लैक वाला दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। अभी मैं इसको यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा कि जिस तरह से अभी मैं इस जैक में तार का कनेक्शन कनेक्ट कर रहा हूँ, ऐसे ही आपको बाकी रिमेनिंग सारे कनेक्शंस को करना है। ना ही कोई वायरिंग कट करनी पड़ेगी आपको, और ना ही किसी भी प्रकार की कोई टेपिंग की आवश्यकता होगी। टाइम सेविंग होगा, ईजी टू प्लग एंड इंस्टॉल का ऑप्शन होगा, ईजी टू रिमूवल ऑप्शन हो जाता है यहाँ पे आपके लिए। आपको करना क्या है, सिंपल इस जैक में थोड़ा सा लंबी वायर को वाइप अप करिएगा, छीलिएगा, साफ़ करिएगा, और ये यूँ इस तरीके से इसके जैक के जो फीमेल कनेक्टर जो जैक का दिख रहा है उधर आपको इसे इंटर कर देना है। ये देखिए, इस दोनों जैक को आपस में कनेक्ट कर दिया इस तरीके से, और ये एंटर हो गया। ठीक इसी तरह से मैंने इधर ग्रीन वालों को भी किया है, ये आप देख सकते हैं। ठीक इसी तरह से येलो को भी किया है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस है, बहुत ईजी है। इस तरीके से 3 कनेक्शंस यहाँ पे हो गए। देखिए, इसको एडजस्ट कर लेंगे अच्छे से, वो मैं बाद में कर दूंगा। फिर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितना नीट एंड क्लीन वायरिंग होगी। और यहाँ से मैंने देखिए, आपका ये सेल्फ का ऑप्शन होता है, और ये लगा हुआ है स्टार्टर किट, जिसके पॉजिटिव पे स्विच ऑन करने पे ध्यान दें। इग्निशन स्विच, जब आप इग्निशन स्विच को ऑन करते हैं तो यहाँ पे जो एक वायर होता है पॉजिटिव का, जिसमें 12 वोल्ट का कनेक्ट आना चाहिए, वो करंट जिस पे आता है स्विच ऑन करने पे, उसमें आपको इसे बैंड कर देना है। बहुत इजी है। अब आते हैं
पॉजिटिव के लिए। ये है आपका पॉजिटिव रेड वाला वायर, जिसको मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है बैटरी के प्लस पॉइंट से 12 वोल्ट से। ठीक है, तो इस तरह से किट को पावर सप्लाई मिल चुकी है। और ये है स्पीकर का 2 वायर, जिसको मैंने अभी रिमूव करके रखा हुआ है, हटा करके रखा हुआ है। स्पीकर को मैंने यहाँ पे फिक्स करना है, ये अभी यहाँ पे साइड पे फिक्स नहीं किया है मैंने इसे। ठीक है, तो अब बात करते हैं यहाँ पे जो इसका कनेक्शन का ऑरेंज वायर होता है। उस ऑरेंज वायर का काम क्या होता है कि उसमें 12 वोल्ट की पावर सप्लाई का सपोर्ट होता है। उस पावर सप्लाई का कनेक्शन ये होता है कि जो आपकी चाबी, जो आपका इग्निशन है, इस इग्निशन जो की है, यानी कि जब आप स्विच ऑन करते हैं तो जो करंट सप्लाई होता है, उसका जो स्विच ऑन करने के बाद जो 12 वोल्ट का सप्लाई आता है, उसका वायरिंग आपको यहाँ पे बैटरी के साइड पे किनारे नीचे मिल जाता है। ठीक है, ये देखिए आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको पूरा का पूरा सेट एक तरह से वायरिंग का मिल जाता है ऑलमोस्ट। चूँकि मेरा वायर थोड़ा शॉर्ट पड़ रहा था, इसलिए मैंने इसमें एक्स्ट्रा तार लगा दिया है। ये माफ़ करना, थोड़ा सा वीडियो क्लियर नहीं आ पा रहा होगा। ये देखिए यहाँ पे आपको जो ये ऑरेंज कलर का कनेक्शन दिख रहा है, ये ऑरेंज कलर, इस पर मैंने ऑरेंज सेम जो आपका किट का ऑरेंज वायर है वो इसमें कनेक्ट कर देना है। बहुत ईजी है, सिंपल, और कुछ नहीं करना। इस तरीके से आपका ऑरेंज कलर का कनेक्शन का हो गया। अब आप बात करते हैं जो ग्रे कलर का होता है। ये है, जैसा कि मेरी बाइक में बहुत इजी है, चूँकि हर बाइक में इजी होता है, जो मैग्नेट, इंजन के मैग्नेट से, जिसे इंजन किल स्विच कहते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये लगा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। इसके ऑन करने से इंजन बंद हो जाता है, तो उसे इंजन किल स्विच पे आपको एक ग्रे कलर का वायर डालना है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ग्रे कलर का जो वायर है, यहाँ पे इस जैक के वाइट और ग्रे कलर के कॉम्बिनेशन में आएगा। ये आप चेक कर लीजिएगा, सॉरी, ये है वाइट और ग्रे। आप चेक कर लीजिएगा कि आपका इग्निशन वाइट कलर पे काम कर रहा है कि ग्रे कलर पे। इसको चेक करने के लिए बहुत ही सिंपल मेथड है। पहले आप ग्रे में डालिएगा, उसके बाद में एंटी थेफ्ट अलार्म ऑन कर लीजिएगा और फिर चाबी लगा के स्टार्ट करने की कोशिश करिएगा। सेल्फ चलेगा लेकिन इंजन स्टार्ट नहीं होगा। यानी कि अगर आपकी बाइक का अलार्म ऑन है और कोई चाबी डुप्लीकेट लगा करके ऑन करने की लेके जाने की कोशिश करता है, तो वो सेल्फ लेता रहेगा, इंजन राउंड लेगा, थोड़ा बहुत साउंड आएगा, लेकिन स्टार्ट नहीं होगा। ठीक है, तो आप इन दोनों में से किसी में भी एक में डाल करके चेक कर लेंगे बारी बारी। जिसमें ही आपका ये प्रोसेस काम करे उसमें आप ये कनेक्शन अपना ग्रे वाला कर दीजिएगा। इग्निशन कनेक्शन को समझने के लिए प्लीज़ इस डायग्राम की मदद लें। धन्यवाद। आपके इंजन से इस तरीके से वायर आता है, देखिए 2 येलो होंगे और एक वाइट या ब्लैक या वाइट या ग्रे करके होगा। 4 वायर आते हैं इंजन किल के लिए। येलो को नहीं छेड़ना है आपको, येलो में कुछ नहीं करना है। इन दोनों में से एक को इग्निशन कर देना है आपका, कि इग्निशन किलिंग स्विच का काम करेगा ये। ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें एक आपने पिंक वायर देखा होगा, जिस पिंक की कोई आवश्यकता नहीं होती, उसको मैंने रिमूव कर दिया है। अब यहाँ पे एक बार सॉरी, अब आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे एक बचता है वायर आपका पिंक कलर का, जिसका यूज़ अब नहीं होता है आजकल की गाड़ियों में। पहले जो गाड़ी आती थी जिनके स्विच में 4 वायर निकलते थे, स्विच मतलब चाबी ऑन करने के स्विच में नीचे जो ऑप्शन थे वहाँ 4 वायर, तब उसे इस्तेमाल करते थे। अब सिर्फ 2 वायर आते हैं, इसलिए पिंक को हटा देंगे, हम कट कर देंगे कैंची से। अब यहाँ पे एक बार टेस्ट कर लेते हैं हमारे सारे कनेक्शंस के क्या स्टेज है। इंडिकेटर लेफ्ट राइट डन, ब्लैक वायर डन, 12 वोल्ट सप्लाई डन, स्टार्ट सेल्फ स्टार्ट ब्लू वाला डन। ठीक है, और अब आपका बचता है ग्रे, इंजन किल स्विच डन। ठीक है, ऑरेंज पावर सप्लाई डन। ठीक है, अब ये सारी चीज़ें प्रॉपर करने के बाद चूँकि मैंने टेस्टिंग के लिए अभी अपने सायरन को हटा रखा है ताकि शोर ना करे, प्रेस किया, ठीक है, और एंटी लॉक इसको प्रेस किया तो अनलॉक। ठीक है, ये है सेल्फ स्टार्ट। चूँकि मैंने अपना ब्लू कलर कनेक्शन किया है लेकिन मुझे सेल्फ नहीं चलाना है अपना रिमोट से, इसलिए सेल्फ के कनेक्शन को मैंने काट दिया हुआ है। कनेक्शन मैंने जैसे आपको बताया एज इट इज़ ही करने हैं, लेकिन यहाँ पे मेरी गाड़ी में सेल्फ नहीं चलेगा। आप देख सकते हैं 1 2, ठीक है, पावर आ गई, मीटर पे भी पावर आ गई। ठीक है, आराम से सेल्फ लेना है गाड़ी में बैठ करके, उसके बाद लेकर के बिना चाबी के जैसे चाहे वैसे चलाओ अपना। इसी से जब चाहो दोनों में से लॉक अनलॉक में से कोई भी बटन प्रेस कर देने से गाड़ी का पावर कट हो जाएगा, बंद हो जाएगा। चेक अगेन, डबल क्लिक स्टार्ट वाली बटन पे, लाइक दिस।
एक्चुअली मुझे इस रिमोट से बाइक में सेल्फ लेने का कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है, बिल्कुल भी मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ इस चीज़ को लेकर के, इसलिए मैंने उसे यहाँ पे नहीं फिक्स किया। ये ऑप्शनल है, आप जैसा चाहें अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो ये लॉक हो गया, समझना इस बात को। ये लॉक है, ठीक है बाइक। आपका भाई है, आपका कज़िन है, उसके पास आपकी इसकी डुप्लीकेट चाबी है, दूसरी चाबी है, उसने यूँ चाबी लगाई, ठीक है, आराम से गाड़ी में आपका सेंट्रल लॉकिंग ऑन है, ठीक है। और ये स्विच ऑन किया, अलार्म बजना शुरू होगा। यहाँ पे अलार्म आपको नहीं सुनाई देगा, मैंने पहले भी बताया, इंडिकेटर से ही आप समझ जाइएगा अलार्म मैं फाइनल लास्ट में लगा करके दिखाऊंगा। चोर आपकी गाड़ी की चाबी को ऑन करता है, यहाँ पे आपका सिक्योरिटी अलार्म चलना शुरू हो गया है। अलार्म आवाज़ अभी नहीं देगा क्योंकि मैंने उसे हटा रखा है, ठीक है। तो चाबी जब तक ऑन रहेगी तब तक ये साइलेंट नहीं होगा, जब तक रिमोट से उसे बंद नहीं किया जाए। अब देखिए यहाँ पे मेन बात पे आते हैं, हम करेंगे यहाँ पे इंजन को स्टार्ट, ठीक है। ये इग्निशन है ऑन, ये इग्निशन ऑफ था, ऑन कर लिया। अब देखिए सेल्फ लेते हैं, स्टार्ट होती है गाड़ी या नहीं ये चेक करना है। 1 2, जब तक इसको लॉक से बंद नहीं किया जाएगा तब तक इसकी स्टार्ट नहीं होगी। अब इसे हम करेंगे अनलॉक, ठीक है। अब चाबी लगाएंगे, कोई आवाज़ नहीं करेगी और बाइक एक बार में स्टार्ट हो जाएगी। समझ में आया आपको? ठीक है, तो इस तरह से आप देख चुके होंगे। लॉक, लॉक, डबल क्लिक, सेल्फ स्टार्ट तुरंत हो जाती है, लेकिन मैंने उसे हटा रखा है। देखिए डबल क्लिक 2 बार क्लिक करने से, ठीक है, क्योंकि मुझे ये पसंद है। अपना सेंसर से ऑन कर लिया, उसके बाद अपना सेल्फ लिया, गाड़ी स्टार्ट करके चल दिया, ठीक है, लाइक दिस, राइट। इसे बंद कर देंगे, इग्निशन से बंद हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑन की चल दिया। कट ऑफ कर सकते हैं हम, चाबी से ऑन कर लिया, चाबी तो निकली इस तरह से। मैंने सेंटर लॉकिंग इंस्टॉल कर ली, एंटी थेफ्ट अलार्म इंस्टॉल कर ली खुद घर पे, जिसका बाहर नॉर्मल 250 से 300 रुपये चार्ज किया जाता है। अब मैं आपको अलार्म फिट करके दिखा देता हूँ, बट साउंड बहुत ज़्यादा होगा इसमें। सिंपल इन दोनों जैक्स को आपस में कनेक्ट कर देना है, उसके डबल वाइट जो किट से निकला हुआ है डबल वाइट तो वायर, वो साउंड का है, वो ऑलरेडी सॉकेट बना हुआ है, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे इंस्टॉल कर दिया। घुसेड़ते हुए मैं आपको इसलिए नहीं दिखा पाया क्योंकि मुझे मोबाइल को साइड में करना पड़ा था, जिसकी वजह से अब देखिए लॉक प्रेस करते हैं, ठीक है, ठीक है, डबल लॉक प्रेस करते हैं यानी कि अनलॉक करते हैं, ठीक है। सेल्फ तो मालूम ही है आपको, अब करना क्या, टेस्टिंग के लिए लॉक प्रेस करने के बाद शोर होगा, मैं उसकी वीडियो बनाऊंगा। सेकेंड पार्ट में उसकी वीडियो प्रॉपर इसका वर्किंग प्रोसेस में बताऊंगा, अभी सिर्फ ये इंस्टॉलेशंस के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लगता है कि इंस्टॉलेशंस बहुत ही सही है, तरीके से किए गए हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और इसे लाइक ज़रूर करें। और देखिए मैंने अपने वायरिंग का जो प्रोसीजर है, एक हाथ से होल्ड नहीं हो पाएगा कि मैं फिर कोशिश करता हूँ। मैंने इतनी साफ़ तरीके से वायरिंग करी अपनी बाइक में कि इमरजेंसी में हमें कुछ एक्सेस रखना पड़ जाए तो मैं आराम से रख सकूँ, ठीक है। थोड़ा सा आप होल्ड करिए, मैं आपको दिखाता हूँ इसकी क्लीनिंग वायरिंग के बाद। तो देखिए किस तरह से मैंने इसको फिक्स कर दिया है, इसको एकदम साइड में अंदर चला गया, देखिए आप खुद देख सकते हैं, स्पेस बिल्कुल नीट एंड क्लीन। वायरिंग साइड से अपने 10 से 15 मिनट का काम है, आप आराम से इंस्टॉल कर सकते हैं इसको,
ठीक है। दूसरी चीज़, सबसे मुख्य चीज़, ये एंटीना का वायर है, ब्लैक एकदम सेपरेट है, कॉपर का अलग होता है बिल्कुल, उसमें ऊपर रबर लगा होता है। मैंने उसको यहाँ से अंदर से एंटर करके कि साइड से थोड़ा सा निकाल करके उसको पीछे यहाँ नीचे निकाल दिया है। ये देख रहा होगा, हो सकता है आप देख पा रहे हो इसको, ये देखिए ये निकला हुआ है। मैंने इसको यहाँ पे इसलिए निकाल दिया ताकि रिमोट हमारा सेंस थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी दूरी से काम करे। और ये है हमारा वाइजर लगा हुआ है, अलार्म लगा हुआ है इधर अंदर पे, ठीक है। इसको और स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप साइड से अपना जो चाहे इक्विपमेंट उसमें लगा करके इंस्टॉल कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें मुझे, ठीक है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक दें और मेरे इस चैनल को, सोशल शोर को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आने वाले समय में आपको बहुत ही डिफरेंट टाइप की और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिलने वाली हैं। मुझे अभी प्रैक्टिस नहीं है वीडियो ब्लॉग करने की, तो थोड़ा सा हो सकता है कि ऑकवर्ड भी लगे आपको मेरे इस वीडियो को देखने में, लेकिन मेरे एफर्ट कैसा लगा आप प्लीज़ कमेंट